अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, क्या हाल है? ठीक है। ये टैंक 500 है। काफ़ी लोगों को एक छोटी सी प्रॉब्लम आ रही है कि जो इसका आप गाड़ी लॉक करते हैं तो ये आवाज़ करता है। तो ये गाड़ी हम ऑफ़ करते हैं। ये गाड़ी ऑफ़ की है। ये आवाज़ जो इसकी आती है, ये ऑफ़ करने का आपको हम तरीका आज बताएंगे। सबसे पहले हमने ड्राइविंग मोड में जाना है और ये यहाँ पे, और ये यहाँ से हमने इसको बंद कर देना है। ये यहाँ से ऑफ़ हो जाएगा तो अब ये आवाज़ नहीं आएगी। गाड़ी ऑफ कर दें, ये आवाज़ अब नहीं आएगी।